देख सकते हैं आज मेरी गाड़ी पे ईटी पेवर लोड हो रहा है। आप देखिए मेरे गाड़ी पे आज ईटी पेवर, ये सड़क बनाने के लिए जो मशीन है वो उपयोग होता है, वही है। तो इससे बड़ी मशीन है जो कि इस गाड़ी पे नहीं आती है। लोडिंग हो रहा है, अभी लोडिंग होगा, हम लेके जाएंगे दूसरा साइड पे। देखिए इसको लोडिंग होने के बाद इसको लेके जाएंगे हम दूसरा साइड पे। ऑपरेटर अभी नया है, इसको उतना नॉलेज नहीं है जितना होना चाहिए। आराम आराम से लेकर आ रहा है। अपना कार्यक्रम दिखा रहा है। देखिए इसका चैन जो है ढीला हो गया है, इसके लिए ये घुमा के मिट्टी को साफ कर रहा है। ये आ गया। थैंक यू दोस्तों, ये देख सकते हैं ट्रैफिक कितना है और यहीं से जाना है मेरे को।